स्वागत है आपका कुकिंग विथ माधुरी में। और आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक की कैंडी। तो जैसा कि ठंड का मौसम चल ही रहा है और अदरक तो हमारे गले के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ठंड में सर्दी जुकाम भी होता है, तो उसके लिए हमें अदरक की कैंडी बहुत फ़ायदा करेगी। हम पूरे ठंड के लिए बना के रख सकते हैं। तो मैंने 50 ग्राम अदरक लिया है और उसको मैंने कट कर लिया है, अच्छे से छील के कट कर लिया है। अब इसको हम मिक्सी में पीस लेते हैं। तो हमारी ये मैंने पीस के एकदम बारीक पीसा है, एकदम बारीक, मतलब अंदर दाने नहीं हो बिल्कुल भी। और आप चाहे तो छान सकते हैं, बट मैंने नहीं छाना है क्योंकि मैंने एकदम बारीक पीसा था। और हमें ऑलरेडी कैंडी बनानी है, तो फिर टेस्ट निकल जाएगा, आधा कचरा यदि उसका निकल गया तो हम इसको थोड़ा सा बस हल्का सा भूंजेंगे, बिना कुछ डाले कढ़ाई में। बस इसका हल्का सा जो पानी रहता है ना, उसको हम मेल्ट मल सूख जाए, उसके बाद हम इसमें गुड़ डाल देते हैं। तो मैंने 50 ग्राम अदरक में 1 पाव गुड़ का यूज़ किया है। तो इसको हम अच्छे से पकने देते हैं। तो हमारी ये जो गुड़ है ना, ये अच्छे से पक के एकदम सीरे में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको थोड़ा सा टाइम देंगे क्योंकि थोड़े बड़े बड़े हैं, तो इसको मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। देखिए मेल्ट होना अब स्टार्ट हो गया है, अब ये जल्दी हो जाएगा। तो अभी इसमें देखिए पूरी तरह से मेल्ट तो नहीं हुआ है क्योंकि उसमें हल्के हल्के भी दिख रहे हैं गुड़ के टुकड़े, बट धीरे धीरे ये भी हो जाएंगे। तो हमको गुड़ का सिरप बहुत अच्छा बनाना है, जिससे कि बढ़िया से जम जाए। जैसा हम तिल की लड्डू के लिए सिरप बनाते हैं ना, गुड़ की चाशनी, तिल के लड्डू के लिए सेम वैसा ही बनाना है, गाढ़ा एकदम। तो अब अब इसमें हम कुछ अपना भी सामान भी डालेंगे, क्योंकि देखिए एकदम पक गया है ना, ये एक्चुअल में पक गया है, हमको इतना ही गाढ़ा लेना है। तो अब हमारा ये पक चुका है। देखिए अब यहाँ पर ना आपको इसमें थोड़ा थोड़ा कुछ हम डालते हैं ऊपर से सामान। बस मैं इसको थोड़ा सा पकाती जा रही थी कि बस मतलब पक जाए। तो इसमें अब हम डालेंगे 1 चम्मच हल्दी। मैंने 1 चम्मच काला नमक भी डाल दिया। आप चाहें तो इसमें सौंठ डाल सकते हैं, और मैंने 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया। और आपको यदि सौंठ डालना हो आप डाल सकते हैं, मेरे पास सौंठ नहीं था तो मैंने नहीं यूज़ किया है। बट सौंठ भी फ़ायदा करता है, तो थोड़ा सा आप सौंठ डाल सकते हैं। वैसे अदरक का टेस्ट तो अपना अलग ही होता है, तो आपको डालना हो नहीं डालना हो वो ऑप्शन है, बट डाल सकते हैं यदि डालना चाहें तो, टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये देखिए हमारा एकदम से अच्छे से पक गया है ये। इसमें अब हम डालेंगे 1 चम्मच घी। तो मैंने जैसा कि पहले भी बताया कि चम्मच आपके अकॉर्डिंग होगा। मेरा चम्मच बड़ा है, आपका चम्मच कैसा है, तो मतलब मीडियम चम्मच से 1 चम्मच लगेगा। क्या गुड़ डालने के बाद ना, गुड़ में घी डालने के बाद बहुत अच्छी शाइनिंग भी आती है और बहुत अच्छा बनता भी है। तो मैंने बटर पेपर लिया है और उसमें हमने हल्का सा तेल लगा दिया है। अब आपके पास यदि चॉकलेट का साँचा है ना, तो आप उसमें भी डाल के बना सकते हैं। मेरे पास नहीं है साँचा, तो मैं इसको चम्मच से बना रही हूँ, थाली में डाल के। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं क्योंकि सूखने के बाद में टॉफ़ी जैसे ही हो जाएगा। और ये देखिए हमारी ये सूख भी चुकी है। मैंने इसको दिखाया आपको, देखिए मैंने थाली में निकाले। इसको मैं ना जो बटर पेपर में लगा, इसको मैं छोटी छोटी ऐसे गोली बना के, गोल गोल जैसे गटागट आता था ना अपने टाइम में, मैं बस गटागट शेप में ही दी हूँ।
और कुछ कैंडियाँ बना ली हूँ, दोनों तरह की हैं। तो आप जैसे बच्चों को खाना पसंद हो, बड़ों को। तो देखिए मेरी कैंडी बन के रेडी हो गई है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, आपको आगे भी ऐसी कैंडियाँ खाने को ज़रूर मिलेगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाएं।